गांव का एक बूढ़ा किसान तेज धूप से तंग आकर टब में भरे पानी से नहाता है। लेकिन धूप तो जैसे उसके पीछे ही पड़ गई थी। ठंडक मिलती ही नहीं थी। गुस्से में वह पास ही बैठे एक तोते को पकड़कर फेंक देता है। डरा हुआ तोता उड़कर आसमान में चक्कर काटता है और एक ठंडी हवा का पेड़ बो देता है। वह पेड़ मिनटों में बढ़कर बर्फीले पत्तों से लद जाता है। तोता अब उन बर्फीले पत्तों को तोड़कर एक बोरी में भरता है। वह बोरी लेकर किसान के नहाने वाले टब में उछाल देता है। अब किसान बर्फीले पानी में आराम से लेटकर चैन की सांस लेता है। बेचारा तोता उदास होकर बैठ जाता है।